अगर गलती से भी जहाज नॉर्थ सी में पहुंच जाए तो बचकर निकलना किस्मत की बात हो सकती है। दुनिया के सबसे खतरनाक समुद्रों में गिने जाने वाले नॉर्थ सी का मौसम कुछ ही मिनटों में बदल जाता है। एक पल शांत पानी और अगले ही पल जानलेवा तूफान। पिछले लगभग 200 सालों में यहां 10,000 से ज्यादा जहाज हादसों का शिकार हुए हैं और 50,000 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। फिर भी हर साल हजारों जहाज यहां आते हैं, क्योंकि नॉर्थ सी में दुनिया के सबसे बड़े ऑफशोर तेल और गैस क्षेत्रों में से कई मौजूद हैं। यहां हर सफर में मुनाफा भी है और मौत